आखिर इस गाड़ी में ऐसा क्या होता है कि ये 3 मिस्त्रियों से रिटायर होने के बाद हमारे पास आती है। केवल इस प्रॉब्लम के कारण गाड़ी वाले के बहुत ही ज्यादा पैसे वेस्ट हो चुके होते हैं। दरअसल होता ही है कि आज दिन में ये गाड़ी हमारे पास आती है और जिसका की हेडलाइट नहीं जल रहा होता है और जिससे ड्राइवर बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुका होता है। और वो बताते कि वो हमसे पहले किन्हीं और 2 मिस्त्री से भी काम करवाया और पहले मिस्त्री ने इसके फ्यूज का काम किया जिससे कि हेडलाइट जलने लगता है। और मगर वो ज्यादा दिन नहीं चला, फिर वो दूसरे मिस्त्री के पास जाते हैं और दूसरे मिस्त्री ने उनका दीपक डंडा ही बदल दिया और उसके बाद उनका हेडलाइट जलने लगा, लेकिन वो भी ज्यादा दिन तक नहीं चला। और उसके बाद आज ये हमारे पास और फिर हमने भी इसकी सबसे पहले फ्यूज चेक की जिसमें हमें सब चीज ओके मिला। और फिर हम इसके रिले को चेक करते हैं और हमें प्रॉब्लम इसकी रिले में ही मिलती है और फिर हम इसकी रिले को चेंज कर देते हैं और फिर हम इसकी हेडलाइट को जला के चेक करते हैं और जो कि प्रॉपर जल रहा होता है। मगर ये बता पाना मुश्किल है कि इसकी हेडलाइट कब तक जलेगी।